दोस्तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि grow app में आप extra bank account किस तरीके से add कर सकते हैं तो चलिए चलते है grow app के उपर और देखते हैं ये process जब भी आप पहली बार grow में account open करते हो तो आपको bank account के details देने होते हैं अगर account open होने के बाद आपको bank change करनी है या फिर कोई extra bank add करनी है और previous जो bank आपने link की है उसे delete करना है तो वो process किस तरीके से होती है वो सारे discussion आजहम करने आले हैं तो जैसे ही आप login करते हो आपको profile में जाना है जहाँ पे आपका photo दिखाई देगा या फिर आपका नाम का symbol दिखाई देगा तो उसके उपर आपको click करना है और यहाँ पे जाने के बाद my accounts का जो section है उसमें आपको bank and auto pay के उपर click करना है जैसे ही आप bank and auto pay पे click करते हो जो पहली बार आपने bank account add किया था account open करने के time पे वो bank का नाम आपके सामने दिखाई देता है और उसके साथ ही primary bank आपको दिखाई देगा bracket में लिखा हुआ तो दूसरी को इस bank आपको add करनी है या फिर account link करना है तो आपको add another bank के उपर click करना होता है जैसे ही आप इसके उपर click करते हो आपके सामने bank की list आजाती है जो भी popular bank है आपको यहाँ पे दिखाई देंगे उसके बाद नीचे all bank की list आपके सामने आ जाती है जो भी आपका bank होगा दूसरा वाला bank जो आप add करना चाहते है उसका नाम आप यहाँ पर search कर सकते है जैसे मुझे bank of महाराष्टर का यहाँ पर link करवाना है account तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा bank of महाराष्टर टाइप करूँगा तो आप देख सकते हैं नीचे उसका नाम आ गया है तो यही से आपको select करना है जैसे ही वो select करते हो आपको IFSC code यहाँ पर enter करना है या फिर जो भी आपकी branch होगी वो branch का नाम यहाँ पर enter करना है आसान होता है IFSC code add करना क्योंकि तुरंट आपको वो मिल जाता है कई बार क्या होता है कि branch का नाम या फिर शहर का नाम आप लिखते हो तो उस शहर में बहुत सारे branches होते है तो exact branch आपको याद नहीं होती है तो IFSC code सबसे आसान तरीका है हम यहाँ पर क्या करेंगे IFSC code enter करेंगे और आगे जो process होती है तो आप देखी लोगे बता ही राओ मैं आपको तो IFSC code इसका है M A H B यह IFSC code हमने add कर दिया आप देख सकते हैं जैसे हमने IFSC code add किया है उस bank का पूरा यहाँ पर detail आपको दिखाई देता है कौन से शहर में आपकी branch है exactly कहाँ पर है उसका IFSC code क्या है और पूरा address यह सारी चीज़े आपको यहाँ पर दिखाई देती है अगर आपको edit करना है और कोई भी यहाँ पर गलती दिखाई दे रही है या फिर यह आपका IFSC code है नहीं या फिर यह आपकी branch है नहीं तो आप यहाँ पर edit के उपर जाके फिर से process कर सकते है उसके बाद आपको यहाँ पर उसी bank का account number add करना है एक बात यहाँ पर द्यान रखी है जो भी bank आप add करोगे वो आपका ही नाम के उपर होना चाहिए आपके भाई के नाम के उपर की bank या फिर जो भी उसके details यहाँ पर है तो वो आप नहीं add कर सकते है मतलब third party जो भी account है आप यहाँ पर नहीं add कर सकते है आपका ही नाम उसके उपर होना चाहिए आपके ही details match होने चाहिए otherwise कोई दूसरे के नाम के उपर का जो bank होगा वो आप यहाँ पर नहीं add कर सकते है तो वो account number आपको यहाँ पर enter करना है और उसके बाद verify करवाना है आप देख सकते है verify हो रहा है verify कैसे होगा आपके उसी bank account में grow जो है वो एक रुपए deposit कर देगा उससे आपका bank verify हो जाएगा आप देख सकते है जैसे ही verification complete हो गया bank आपका यहाँ पर add हो गया है अब previous जो bank है वो आपको delete अगर करना है तो आप यहाँ पर जा सकते हो और delete का option आपको आ जाएगा वो previous link किया हुआ bank आप delete कर सकते हो जैसे ही वो bank का detail आप delete कर दोगे जो current bank account आपने add किया है वो आपका primary bank बन जाएगा तो जो भी transaction आपका होगा वो current add किये हुए bank के साथ हो जाएगा इतना easy process है bank account add कर रहेगा I hope आपको यह process अच्छे से समझ में आ गया होगा अगर वीडियो पसंद आ गया होगा प्लीज लाइक कीजेगा दोस्तों के साथ शेयर कीजेगा और हमारे चैनल को भी जरूर सबस्क्राइब कीजेगा नहीं बाद